खांसी अधिक आने पर यदि सो नहीं पा रहे हो तो 1 से 2 काली मिर्च मुंह में रखकर चूसते रहे। खांसी में आराम हो जाएगा तथा नींद भी आएगी। क्या करना है? अगर अधिक खांसी होवे और इतने अधिक खांसी होवे कि नींद भी उड़ जावे, तो नींद लेने के लिए काली मिर्च 1 से 2 ले लेना है और उनको चूसना है धीरे धीरे करके। उनको डायरेक्ट चबाना नहीं है, धीरे धीरे चूसना है। तो उससे क्या होगा? खांसी में राहत मिलेगा।